रॉयल न्यूज, आपकी आवाज सच के साथ। कोटा जिले के मोड़क स्टेशन कस्बे में भी ताऊते तूफान का असर दिखा। तेज हवाओं के साथ अचानक मूसलाधार बारिश शुरू हो गई व चने के आकार के ओले भी गिरे। देखते ही देखते हवा इतनी तेज हो गई कि अपनी जगह पर खड़े हुए सवारी टेम्पू अपनी जगह से खिसक गए। करीब 15 से 20 मिनट तक तेज हवाएं वहां चलती रही, जिसके कारण मौसम सुहावना भी हो गया व वातावरण में गर्मी व उमस से भी राहत। कोटा जिले के मोड़क स्टेशन से एजाज अहमद की यह रिपोर्ट।